हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू खोज इंडिया। मैं चंदन। आज मैं जा रहा हूँ DSK बेनेली शोरूम में, जो कोलकाता राजारहाट में है। तो चलिए मेरे साथ DSK बेनेली शोरूम। अभी मैं पहुंचने वाला हूँ, लेकिन तब तक अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब खोज इंडिया चैनल राइट नाउ। कैसे करना है देख लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू खोज इंडिया। सब्सक्राइब करने के लिए पहले ये लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए, उसके बाद ये बेल आइकन को दबाइए। अब आपको हमारे हर नए वीडियो का सबसे पहले अपडेट मिल जाएंगे। थैंक यू। क्यों हो गया ना? थैंक यू। तो मैं पहुंच ही गया। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज का बाइक रिव्यू, जो है DSK बेनेली TNT 600i।
है।